तकरीबन 40 साल हो गए। आम दिनों तो सिर्फ मेरा काम माशाल्लाह ठीक होता है, लेकिन इन दिनों में तो काम बिल्कुल हालात ठीक नहीं है, लोगों के कारोबारी हालात वैसे ठीक नहीं है। लोहा बहुत महंगा हो गया, जिसकी वजह से जो है ना लोग नया माल नहीं खरीद रहे, अपना पुराना माल ही जो है ना वो सेल करवा रहे हैं। और अभी तक तो कोई काम का वो इस तरह का रुझान नहीं है। एक दो तीन चार गाहक आ रहे हैं बस। तो हर चीज डबल से ट्रिपल हो गई है। जो चीज एक छुरी मिल रही थी अगर आपको 300 रुपए की, वो अभी आपको 800 रुपए की मिल रही है। इसी तरह बुगदा जो है वो 500-600 अब फीट बुगदा जो है ना वो महंगा हो गया है। और इसी तरह लकड़ी की जो मुंडी है वो 1500 रुपये मन मिल रही थी, अब 3000-2800 रुपये मन मिलनी शुरू हो गई है। किराए डबल हो गए सुजुकियों के, गाड़ियों के। इस वजह से बहुत ज्यादा महंगाई हो गई है, लोग बहुत परेशान है। बहुत कम है, पिछले साल तो बहुत बहुत कम है, बहुत कम लोग जो है ना फ्री ट्रेड करवा रहे हैं। अभी तक तो जनवरी नहीं आया मार्केट में। पहले इन दिनों में अपारा मार्केट में हर तरफ जनवरी रहते थे, नजर आते थे। ना कोई बैल नजर आ रहा है, ना कोई बकरा नजर आ रहा है। बकरा देखे तो 80,000 का, 2 लाख रुपए का। कौन लेगा, कौन कुर्बानी? वैसे आवाम कुर्बान हुई है, और क्या कुर्बानी करनी है।